नमस्कार, मैं महेंद्र सिंह राजावत, जय फाउंडेशन सोसाइटी सवाई माधोपुर। आज हम बात कर रहे हैं खांसी की। खांसी किसी भी प्रकार की हो सकती है, काली खांसी हो, सूखी खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो या रात को होने वाली खांसी हो, किसी भी टाइप की खांसी हो। इसमें आपको करना क्या है, स्वतः पेड़ पर सूखे हुए केले के पत्ते लेने हैं, उनको जलाकर राख का पाउडर बनाना है और आधा चम्मच रोज सुबह शाम शहद के साथ मिला करके चाटना है। ये खांसी के लिए रामबाण इलाज है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।